اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ربي زدني علما ماي نيم پروفیسر محمد طاہر الحمد للہ ڈیئر اسٹوڈنٹس ہم نے فور کوشچن ڈسکس کریں گے ٹیکنومیٹرک پارٹ ون ایف ایس سی 12.5 میں سے 9 سے 12 ٹھیک ہے جی تو موسٹ امپورٹنٹ کوشچن ہے دو کوشچن ہم نے پہلے بھی ڈسکس کر چکے ہیں اسی پیٹرن سے کام کیا ہے لا آف ٹینجنٹ لگا کے لا آف سائن لگا کر تو لیٹ سی دیکھتے ہیں جی اس کوشچن کے اندر ہمیں کیا چیز دی گئی ہے اور ہم نے کیا چیز فائنڈ کرنی ہے تو اپنے کوشچن کی طرف اگر موو کروں پہلا کوشچن ہے کوشچن نمبر 9 میرے پاس کوشچن نمبر 9 بیٹا جی ہمارے پاس ہے لکھا ہے جی اے ایکول ٹو 319 بی ایکول ٹو 168 اینڈ گیما 180 110 ڈگری اینڈ منٹ اس کو ہم نے کیلکولیٹ کرنا ہے جی دیکھیں طریقہ وہی ہے آپ نے الفا پلس بیٹا پلس گیما 180 کے برابر کرنا ہے ایکول ٹو تو دیکھیں جی اسٹارٹنگ ہماری یہی ہے الفا پلس بیٹا پلس گیما ایکول ٹو 180 اب دیکھو ہمیں یہاں پہ گیما گیون ہے الفا بیٹا گیون نہیں ہے تو ہم نے یہی چیزیں پہلے بھی آپ سے ڈسکس کی ہیں الفا بیٹا ادھر رہے گا الفا پلس بیٹا ادھر رہے گا 180 اور گیما وہاں پلس ہے یہاں جا کے نیگیٹو الفا پلس بیٹا گیما کی آپ ویلیو پٹ کریں گے 180 مائنس گیما کی ویلیو پاس کیا ہے 110 ڈگری اینڈ 21 منٹ الفا پلس بیٹا اور اب کیلکولیٹر کی وجہ سے اس کو سولو کریں گے اس کا لکھیں گے ویلیو تو میرے پاس آئے گا 69 اینڈ 38 یہ ڈگری ہے بیٹا یہ منٹ ہے یہ ہمارے پاس ایک پہلی ایکویشن آ جائے گی ٹھیک ہے الفا پلس بیٹا ہم نے فائنڈ کر لیا اب دیکھیں الفا پلس بیٹا ہم نے فائنڈ کیا تو ہمیں یہاں پہ ریلائی کر رہے ہیں تو اس اٹ مین کہ یہاں پہ ہمیں کرنے کے لیے یہاں پہ 10 ہے الفا پلس بیٹا ہے اور یہاں پہ 2 ہے ہمیں 2 سے ڈیوائڈ بھی کرنا پڑے گا تو ہم اس کو دونوں طرف 2 سے ڈیوائڈ کر لیتے ہیں الفا پلس بیٹا پہلے بھی ہم نے یہ کوشچن اسی طرح آپ سے ڈسکس کیے ہوئے ہیں اور 2 پہ ڈیوائڈ اے بھی 2 پہ ڈیوائڈ تو الفا پلس بیٹا ایکول ٹو 2 اس کا جو آنسر ہے وہ نکال لیتے ہیں 2 پہ ڈیوائڈ کر کے جی 34 49 یہ منٹ ہے اور یہ ڈگری 49 ٹھیک ہے جی یہاں تک ہمارے پاس بالکل اوکے ہے جی آنسر اب یہ ہمیں بنا لیں ایکویشن نمبر 2 اب دیکھیں ہم نے فارمولا یہی لگانا ہے میں نے آپ کو بتایا الفا مائنس بیٹا ہمیں فائنڈ ہے تو یہ دیکھو الفا پلس بیٹا ہمیں گیون ہے تو اب یہ لگائیں گے فارمولا ٹینجنٹ کا لا آف ٹینجنٹ لا آف ٹینجنٹس ہیں اس میں ہمارے پاس مائنس بیٹا اے پلس بیٹا ایکول ٹو 10 الفا مائنس بیٹا ڈیوائڈیڈ بائی 2 10 الفا پلس بیٹا ڈیوائڈیڈ بائی 2 اس سے آگے ڈسکس کر لیتے ہیں ویلیو پٹ کر کے اے کی ویلیو ہمارے پاس کیا 39 319 اور بی ہے ہمارے پاس نیگیٹو میں 168 319 پلس 168 ایکول ٹو الفا ہمارے پاس ناٹ گیون ہے الفا مائنس بیٹا ڈیوائڈیڈ بائی 2 ناٹ گیون اور الفا پلس بیٹا ہے دیکھیں نا الفا پلس بیٹا یہ ہمارے پاس گیون ہے تو اس کی ویلیو کیا 34 ڈگری اینڈ 49 منٹ ٹھیک ہے جو ہم نے کیلکولیٹ کیا امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی سمپلیفائی کریں گے تو 157 اور یہ جگہ 10 الفا مائنس بیٹا ڈیوائڈیڈ بائی 2 اس کو سمپلیفائی کر لوں 151 ہے 484 487 یہ آ گیا ہمارے پاس
और इसको अगर हमने कैलकुलेट किया, टेन इन्वर्स लिया तो 0.6954, ठीक है जी, ये हमारे पास आ जाएगा। अब इजीली हम इसको कैलकुलेट कर सकते हैं, तो 15 मल्टीप्लाई बाय 0.6954 डिवाइडेड बाय 487 इक्वल टू 10 अल्फ़ा माइनस बीटा डिवाइडेड बाय 2, ठीक है जी। इसको कैलकुलेट मैंने किया हुआ है यहाँ पे, तो कैलकुलेट करते हैं तो हमारे पास आता है 0.2156 इक्वल टू 10 अल्फ़ा माइनस बीटा डिवाइडेड बाय 2। ये यहाँ पे क्या है बेटा, हमारे पास टेन है यहाँ जगह इन्वर्स, ये जगह टेन इन्वर्स, ये जगह 0.2156, ये यहाँ पे मल्टी डिवाइड है, वहाँ जगह मल्टीप्लाई है, तो इसको पहले टेन ले लेते हैं फिर आगे हम बात करेंगे। इन्वर्स है तो इसकी कैलकुलेट की हुई है वैल्यू ले आएगा, ये आएगा 12.84, और इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे 2 के साथ, यहाँ डिवाइड बाय मल्टीप्लाई, अल्फ़ा माइनस बीटा 24 पॉइंट हमारे पास 33.69 इक्वल टू अल्फ़ा माइनस बीटा, ये इक्वेशन नंबर 3 कर लें आप। अगर हमने इसको उसमें करना है डिग्री के अंदर, तो मैंने आपको बताया ये साइन है बॉक्स बनाकर कॉमा डॉट कॉमा, ठीक है, ये पुश करेंगे तो आ जाएगा अल्फ़ा माइनस बीटा इक्वल टू, हमें डिग्री में साइन आ जाएगा 24, 20, 24, 20 एंड 13 डिग्री मिनट एंड सेकंड। ये इक्वेशन नंबर 4 कर लें ईजीली, जब हमें रिक्वायर होती रहेगी तो हम इसको करते रहेंगे, नेम देते रहेंगे, ईजी होता रहेगा, ठीक है जी। हमारे लिए कोई इसमें इशू हो तो आप ज़रूर मुझसे पूछ सकते हैं। अच्छा बेटा आप देखें, आपके पास नेक्स्ट स्टेप ये है कि अल्फ़ा माइनस बीटा ये वैल्यू आ गई, अल्फ़ा प्लस बीटा की वैल्यू ये है, इन सब को आप सिंप्लीफाई कर लें। तो देखिए बेटा जी, इक्वेशन 1 एंड 4 फ्रॉम 1 एंड 4, देखें इनमें इजी हो गया कि 4 एंड 1 को हम तलाश करना भी हमारे लिए ईजी हो जाएगा। तो देखिए बेटा यहाँ पर लिखा हुआ है अल्फ़ा प्लस बीटा इक्वल टू लिखा हुआ है 69 डिग्री 38 मिनट, अल्फ़ा माइनस बीटा इक्वल 24 मिनट 21 डिग्री 13 सेकंड, ठीक है। सिंप्लीफाई करेंगे, बीटा बीटा से रिमूव हो जाएगा, 2 अल्फ़ा बीटा आ जाएगा हमारे पास, ठीक है जी। ये जाएगा 2 अल्फ़ा इक्वल टू, इसको सिंप्लीफाई करेंगे कैलकुलेटर की मदद से। आप इजीली अगर आपका डेसिमल में है तो आप ये बटन प्रेस करेंगे तो आप इस फॉर्म में आ जाएंगे, अगर डेसिमल में लेके जाना हो तो ये बटन प्रेस करेंगे तो आप इस फॉर्म में आ जाएंगे, ठीक है, डिग्री के फॉर्म में, ठीक है। अगर इसको मैं सिंप्लीफाई करूँ तो बेटा मैंने किया हुआ यहाँ पे 93, 58 एंड 13 सेकेंड, ठीक है। इसको आप डिवाइड करूँ 93 मिनट 58 13 सेकेंड डिवाइडेड बाय 2 अल्फ़ा इक्वल टू, अल्फ़ा की वैल्यू हमारे पास जो आ जाएगा वो हमारे पास यहाँ पे जो वैल्यू हम कैलकुलेट करेंगे वो है 49 एंड 50, ये मिनट है, ये डिग्री है, ठीक है जी, ये हमारे पास अल्फ़ा आ जाएगी। अब अल्फ़ा है तो हमें बीटा फाइंड करना है, तो हमने इक्वेशन 1 एंड 2 में फुट कर लेते हैं, तो मैं इक्वेशन 1 को ही ले लेता हूँ क्योंकि हमने यहाँ पर पहले की तरह जो हमने डिस्कशन की हुई है, हमने एंगल भी फाइंड करने हैं, 3 एंगल और 3 साइड भी फाइंड करनी है, ठीक है जी। तो हमें 3 एंगल अब फाइंड हो जाएंगे, गामा पहले मौजूद था, अल्फ़ा मौजूद हो गया, हमें फाइंड हो गया, अब हमें बीटा चाहिए, तो हमने वो लगाना है अल्फ़ा प्लस बीटा इक्वल टू 69 मिनट 38 सेकेंड, अल्फ़ा 49 मिनट 59 सेकेंड प्लस बीटा इक्वल टू 69 मिनट 38 सेकेंड, बीटा इक्वल टू 69 मिनट 38 सेकेंड माइनस 49 मिनट 59 सेकेंड, बीटा इक्वल टू लेस करेंगे कैलकुलेटर की मदद से, वही आपने इस वैल्यू को देखकर साइन को देखकर लगाना है, आप डिग्री में करना चाहते हैं या आप उसमें डेसिमल में, वो आपका आंसर कैलकुलेट कर देगा। जो बीटा हमारे पास होगा 22
N39। ठीक है जी बेटा, आपको उम्मीद है कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। हमें यहाँ पे एक दो साइड पता है और यहाँ पे तीन एंगल पता चल गए हैं। अब हमने तीसरी साइड फाइंड करना है, तो हमने यही लगाना है लॉ ऑफ साइन। तो इसी के नीचे मैं कर देता हूँ ये क्वेश्चन का बाकी ऐसा मैं यहाँ पे कर रहा हूँ। ठीक है, स्पेस की कमी की वजह से लॉ ऑफ साइन। अब देखो लॉ ऑफ साइंस जो हमारे पास है उसमें हमारे पास क्या है, ए और बी है। तो हमें देखें, हमें ए और बी, ठीक है, हमें सी नहीं पता, तो हम बी और सी ले सकते हैं। ठीक है, इससे हम इजीली फाइंड कर सकते हैं। तो देखिए बेटा जी, तो मैंने यहाँ पे लिखा फार्मूला लॉ ऑफ साइन का, बी साइन बीटा इक्वल टू सी साइन गामा। बी की वैल्यू बेटा जी हमें गिवन है यहाँ पर 168, और यहाँ पे साइन हमारे पास है, बीटा हमारे पास गिवन है 22 degrees 39 seconds इक्वल टू सी नॉट गिवन, साइन आ गया, गैमा हमारे पास है 11 110 min 22 seconds। ठीक है जी, सिंपलीफाई करेंगे कैलकुलेटर की मदद से तो हमारे पास आंसर आ जाएगा। अगर यहाँ पे 68 / c / इसके लिखता हूँ वैल्यू बेटा जी, तो मेरे पास पहला वैल्यू जो आती है वो हमारे पास आएगी, इसको कैलकुलेट करके हमारे पास आएगी वैल्यू 0.9375 and 4 0.3851। ठीक है जी, ये हमारे पास वैल्यू आ गई। अब इसको हमने इधर ले आना है, तो इधर ही कर लेते हैं हम। उम्मीद है कि आपको नज़र भी आ रहा होगा, 68 0.3851 मल्टीप्लाई बाय 0.9, देखे डिवाइड वहाँ जाकर मल्टीप्लाई 374, कटिंग करेंगे तो आपके पास सी की वैल्यू फाइंड हो जाएगी। सी की वैल्यू हमें यहाँ पे जो गिवन है वो हमारे पास 49 1409 हमारे पास क्या आ जाएगा आंसर। हमें दो साइड, तीन साइड भी गिवन होगी और तीन एंगल भी गिवन होगी। आप इसको ज़रा शॉर्ट स्क्रीन ले लें, फिर इंशाल्लाह नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। चलें डियर स्टूडेंट्स, अब हम आगे मूव करते हैं जी। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है हमारे पास, इसको मैं रिमूव करता हूँ। इस तरह के हमने माशाल्लाह ये क्वेश्चन काफ़ी आपके साथ हमने डिस्कस किए हैं, तो इंशाल्लाह आपको अब याद होगी होंगी, आपको मेथडोलॉजी भी समझ आ गई होगी कि एक ही फॉर्म से सर आपसे डिस्कस कर रहे हैं सारे क्वेश्चन। तो इंशाल्लाह हम आगे भी क्वेश्चन इस तरह फर्दर आपके सामने लेके आएंगे। देखिए बेटा जी, ये क्वेश्चन है आपके पास, चलो इसी का हिस्सा था, इसको भी रिमूव कर लेते हैं, ये उम्मीद है आपको नज़र आया होगा। चलें जी, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। अब आगे चलते हैं बेटा जी, क्वेश्चन नंबर हमारे पास आए दिन 10 है, हाँ जी 10th क्वेश्चन है हमारे पास। क्वेश्चन नंबर 10 देखें, लिखा है बी इक्वल टू 61, ए इक्वल टू 32 एंड अल्फ़ा इक्वल टू 59 degrees 30 minutes। अब देखें, अब इसको मैंने कैसे कैलकुलेट करना है, मेरा स्टेप वही बेटा जी होगा जिसे मैं पहले आपसे डिस्कस कर रहा हूँ। तो देखें जी, यहाँ पे अल्फ़ा प्लस बीटा प्लस गामा इक्वल टू 180। देखिए हमें यहाँ पे अल्फ़ा पता है, तो हमने अल्फ़ा उठा के वहाँ ले जाना है, बीटा प्लस गामा इक्वल टू 180 इक्वल टू अल्फ़ा, बीटा प्लस गामा इक्वल टू 180 माइनस करेंगे 59 degrees and 30 minutes, ये हो गया बीटा प्लस गामा इक्वल टू, हमारे पास जो हमने कैलकुलेट किया हुआ है तो इसका आंसर है हमारे पास बीटा का 20, गामा प्लस ये है 20 and 30 seconds and min। ठीक है जी, हमारे पास आ गया, ये हमारे पास कौन सी इक्वेशन होगी, फर्स्ट इक्वेशन। अब हमने इसको 2 पे डिवाइड भी करना है, तो देखें बेटा जी, ये हो गया बी प्लस गामा, वही रूल है बेटा जो मैंने पहले बताया हुआ था आपको, 20 degrees 30 minutes and 2, बीटा प्लस गामा डिवाइडेड बाय 2 60 degrees 1 and 5 seconds। ठीक है जी, ये इक्वेशन नंबर 2 है। अब देखिए बी प्लस गामा है हमारे पास, तो देखें यहाँ पर हमें ये सूटेबल है, हमें यहाँ पर बी और गामा है, तो यहाँ पर दूसरा लॉ जो टेंजेंट है वो हमें यहाँ अप्लाई कर रहा है,
और बी और सी, यहाँ पे बी और सी ही वैल्यू पता है, बी और ए की, ठीक है जी। तो हमने इस वैल्यू को क्लियर करना है, ए बी बिल्कुल ठीक है। अब देखें अल्फ़ा प्लस बीटा जो हमने लगाना है फार्मूला, उसकी मदद से है बी माइनस सी ये वाली, ठीक है जी, ये लगाएंगे फार्मूला। फिर हम जब बीटा प्लस गामा, ठीक है जी। अब देखें जी हम जो क्वेश्चन लगाएंगे, हमारे पास वैल्यू ए और सी की है, मेरे पास यहाँ पे जो बुक पे है वैल्यू वो ए की नज़र आ रही है, ठीक है। ए कैसे आ सकता है, देखिए ना यहाँ पे मिस्टेक होगी हमसे, ये सी है, ठीक है, आपने बेटा देख लेना है। देखें ना मैंने, मुझे कैसे पता चला, बुक में ए लिखा हुआ है, बहरहाल देख लीजिएगा आप भी। तो यहाँ पे बी और ए है ना बेटा, वो आई नहीं हमारे वैल्यू, तो आपने इसको अच्छी तरह देख लेना है, ये हमने सी था हमारे पास, ठीक है जी। अच्छा अब चलते हैं जी अपने वो फार्मूले की तरफ, फार्मूला एडजस्टमेंट करना है हमने। ए और बी हमारे पास है, तो वहाँ पे अल्फ़ा प्लस बीटा, यहाँ पे अल्फ़ा प्लस गामा है, तो इसलिए हमने ये लिया। तो लेट्स सी लॉ ऑफ टेंजेंट, ये हो जाएगा लॉ ऑफ, ठीक है, लॉ ऑफ टेंजेंट हमारे पास क्या है बेटा, लिखा है बी माइनस सी, बी प्लस सी इक्वल टू टेन आएगा बीटा माइनस गामा डिवाइडेड बाय टू, टेन बीटा प्लस गामा डिवाइडेड बाय टू। वैल्यू इधर पुट कर लेता हूँ, यहाँ पे बी की वैल्यू क्या है 61 माइनस 32, 61 प्लस 32, बीटा माइनस गामा डिवाइडेड बाय टू, ये हो गया 10। देखिए बेटा 10 प्लस ये हमारे पास है, तो ये होगा 60 एंड 15 मिन। अब इसको सिंप्लीफाई करेंगे बेटा, 29 और इसको ऐड करेंगे 93 इक्वल टू 10 बीटा माइनस गामा डिवाइडेड बाय 2, और 10 40 एंड 60 का ले लेंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा 1.7496, ठीक है जी। ये हमारे पास ये क्वेश्चन आ जाएगा, ठीक है जी। अब यहाँ डिवाइड वहाँ मल्टीप्लाई, तो आएगा 29 मल्टीप्लाई बाय 1.7496 डिवाइडेड बाय 93 इक्वल टू 10 बीटा माइनस गामा डिवाइडेड बाय 2। अब इसको सिंप्लीफाई करूँगा बेटा जी, मेरे पास जो आंसर आएगा 0.5456 इक्वल टू 10 बीटा माइनस गामा डिवाइडेड बाय 2, यहाँ 10 इन्वर्स हो जाएगा, इक्वल टू 0.5456 बीटा माइनस गामा डिवाइडेड बाय 2, ठीक है जी। और इसकी कैलकुलेट की हुई है वैल्यू डिवाइड करके, हो गया 28.6165, और ये इधर है तो यहाँ जाके जगह मल्टीप्लाई कर देंगे 2 के साथ, 6165 है जी, 62 है। अब इसको इससे डिवाइड कर दें, बीटा माइनस गामा इसको डिवाइड करके फिर हमने एंगल में निकाल लेना है डिग्री में, तो यहाँ पे आ जाएगा 57 एंड 14 मिनट, ये इक्वेशन नंबर फर्स्ट सेकंड ये थर्ड, ठीक है जी। उम्मीद है आपको क्लियर होगी। अब आपने इक्वेशन फर्स्ट और थ्री को कर लेने से मैंने पहले किया, फ्रॉम वन एंड थ्री, वन हमारे पास बेटा जी क्या लिखा हुआ है, बी प्लस गामा, वन 120 डिग्री, ये हो गया बीटा माइनस गामा इक्वल टू 144 एंड 44, इसको डिवाइड करेंगे बेटा जी, बी इक्वल टू 177 डिग्री 44 मिनट डिवाइडेड बाय 2। बी हमारे पास जो आंसर आएगा बेटा
वो हमने कैलकुलेट करके लिखा है यहाँ पर 8852 डिग्री, ठीक है। अल्फ़ा एंड बीटा की हमें फाइंड होगी, अब गामा निकालना है। तरीका बेटा जी वही है, आपने इस वैल्यू में पुट कर लेना है, फ्रॉम वन ले लेना आपने इक्वेशन एंड इक्वेशन फ्रॉम वन, वन हमारे पास क्या बीटा प्लस गामा है, प्लस गामा इक्वल टू 120 डिग्री 38 मिनट। अब बीटा हमारे पास 88 डिग्री 52 मिनट प्लस गामा इक्वल टू 120 था ना, ये गेम जो है वो आपकी कैलकुलेटर की है बेटा। गामा इक्वल टू 120 डिग्री 38 सेकेंड डिग्री में है, माइनस 88 मिनट 52 डिग्री, और गामा इक्वल टू हमारे पास जो आंसर आएगा बेटा वो हमने कैलकुलेट किया हुआ है, वो हमारे पास है 31 38, ठीक है। अब देखें हमारे पास तीन एंगल भी गिवन हो गया, अब हमारे पास क्या रह गया, हमारे पास दो साइड है, एक साइड निकालना है बी और सी है। तो देखें जी बी और सी हमें ए नहीं मरता, तो हम ए और बी को ले लेते हैं, ठीक है, ए और सी को भी ले सकते हैं, ठीक है। तो ला ऑफ लगाते हैं, ला ऑफ साइन, ला ऑफ साइन बेटा जी आपको पता है ए और सी लेंगे, ए और बी लेंगे, ए साइन अल्फ़ा बी साइन बीटा। ए की वैल्यू गिवन नहीं है, ए का ए, अल्फ़ा की वैल्यू यहाँ पे लिखी है 59, ये हो गया। साइन बी की वैल्यू हमें यहाँ पे लिखा हुआ है 88 डिग्री 52 मिनट, ये हो जाएगी ए इक्वल टू साइन 59 की वैल्यू बेटा ये हमारे पास यहाँ पे कैलकुलेट की हुई है 0.89, और दूसरी बेटा जी वैल्यू में दी गई है 0.99 ठीक है जी 999 जी बिल्कुल। अब इसको इधर ले जाना है, तो देखिए बेटा अल्फ़ा इक्वल टू 61 मल्टीप्लाई बाय 0.8616 0.999 और 8, ए की वैल्यू बेटा जी हमने कैलकुलेट जो की वो हमारे पास आ गई यहाँ पे वैल्यू 53, ठीक है जी 53, ठीक है, ये हमारे पास आंसर आ गया, हमने कैलकुलेट कर लिया, इनको मल्टीप्लाई डिवाइड किया तो 53 हमने आंसर कैलकुलेट कर लिया। उम्मीद है बेटा जी आपको ये अंडरस्टैंड हुई होगी, आप इंशाल्लाह नेक्स्ट दो क्वेश्चन में आपके सामने करता हूँ, आप ज़रा इसका शॉर्ट स्क्रीन ले लें। जी बेटा जी अब हम क्वेश्चन नंबर 11 की तरफ मूव कर रहे हैं, आपने इसकी शॉर्ट स्क्रीन ले ली होगी। क्वेश्चन 11 देखिए मेरे पास के मेजरमेंट ऑफ टू साइड ऑफ ट्राइंगल आर टू द रेशियो 3:2 है, ठीक है जी। हमें रेशियो दी गई है 3:2, पहले इस तरह का क्वेश्चन नहीं है, मगर अब ये क्वेश्चन हमने इसको डिस्कस करना है। एंड एनी इंक्लूड एन एंगल ऑफ द मेजरमेंट 57, फाइंड टू द रिमेनिंग ऑफ टू एंगल, हमने दो एंगल को कैलकुलेट करना है। अब देखिए भाई डायग्राम की मदद से, अगर हमारे पास एक डायग्राम अगर देखी जाए तो मैं डायग्राम बनाता हूँ, देखें ये डायग्राम आपके सामने बना रहा हूँ, एक ये एक डायग्राम है, ठीक है, ये ए ये बी ये सी कर लें, ठीक है जी, और इसके जो सामने होता है वो बी होता है, इसके सामने ए, इसके सामने क्या है सी, ठीक है बेटा, ये आपने एंगल पहले भी इसको पढ़ा हुआ है, ठीक है जी। अब यहाँ से हम आगे मूव करते हैं, हमारे पास ये जो डाटा हमने कैलकुलेट कर लिया, अब हमारे पास यहाँ पे देखें दो साइड हम कुछ भी ले सकते हैं, ठीक है, बी और सी ले सकते हैं, ए और बी हम ले सकते हैं, जो भी हमें इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है जी बेटा जी। अब यहाँ पे देखें हमारे पास जो एंगल है, हमें यहाँ पे अगर ये एंगल देखा जाए उसने हमें कैलकुलेट किया हुआ है, यहाँ पे एंगल मेजरमेंट एंगल दिया है, कौन सा एंगल है? हम दो में से एक में दो ले लेते हैं, बी और सी को ले लेते हैं, ठीक है जी, या ए और बी को जो भी हमें सूटेबल है हम उसको इजीली ले सकते हैं, ठीक है जी। अब देखिए हमारे पास पहला एंगल है, हमारे पास लिखा हुआ है यहाँ पे बी, अगर मैं यहाँ पे आपको क्लियर कर दूँ, लिखा जी बी रेशो सी इक्वल टू कितना आ गया 3:2,
इट मीन कि ए कितना हमारे पास 3 है और सी कितना हमारे पास 2 है हमारे पास। बात समझ आ गई। अगर हमने दो साइड बी और सी लिया है तो हमारे पास जो दूसरा एंगल होगा वो गामा होगा, जो हमें फाइन नहीं है, ठीक है ना। ए और सी अगर लेते हैं, बी और सी लेते हैं तो हमारे पास अल्फा अल्फा होगा माजरे के साथ। अगर हम बी और सी लेते हैं तो हमारे पास जो एंगल होगा वो हमारे पास अल्फ़ा होगा। अगर हम ए और सी लेते हैं, अगर हम लेते हैं ए रेशो सी लेते हैं या बी लेते हैं तो हमारे पास क्या हो जाएगा 3:2। तो ये हो जाएगा ए रेशो 3 सी रेशो 2, और इसका जो एंगल होगा वो बीटा होगा और इसका जो एंगल है वो अल्फ़ा है। तो मैं इसको जिस मर्जी को आप सिलेक्ट कर लें, मैं इसको करता हूँ सिलेक्ट। तो देखिए बेटा जी, यहाँ पे मैं लिख दूँ बी रेशो सी इक्वल टू 3:2 और लिख दूँ बी इक्वल टू 3K और सी इक्वल टू 2K, हमें इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं। और जो एंगल इसमें है वो हमारे पास क्या है अल्फ़ा, अल्फ़ा मतलब हो गया 57 डिग्री। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ इसी मार्कर से, ये हो गया 57 डिग्री। और बी हमारे पास यहाँ पे क्या है 3, सी हमारे पास यहाँ पे 2 और हमें ए फाइंड करना है, ये हमारे पास है, ठीक है जी। हमने दो एंगल दो साइड मालूम करनी है, ठीक है जी। अब हम इसकी तरफ मूव कर आगे चलते हैं जी। हमने क्या डिस्कस करना है, स्टार्टिंग पॉइंट हमारा वही है जो हमने पहले डिस्कस किया हुआ आपसे, अल्फ़ा प्लस बीटा प्लस गामा वाला हमारी बात है, तो उसको ही हम लेके चलेंगे। तो देखिए बेटा जी, अल्फ़ा प्लस बीटा प्लस गामा, ठीक है। और इसके अलावा हमें बीटा भी है, वो भी हमने फाइंड करना है दो एंगल, और हमने गामा भी फाइंड करना है, ठीक है जी। ये हमारे पास क्वेश्चन आ गया। अब यहाँ की मदद से हमने फार्मूला को बनाना है, हमें क्या जो फाइंड है उसकी मदद से। तो देखें जी, अल्फ़ा प्लस बीटा स्टार्टिंग पॉइंट वही है, बाकी आगे बेटा जी वही है, प्लस गामा इक्वल टू 180 और अल्फ़ा हमारे पास गिवन है 57, बीटा प्लस गामा इक्वल टू 180, बीटा प्लस गामा इक्वल टू 180 माइनस 57 डिग्री, बीटा प्लस गामा इक्वल टू, इसकी वैल्यू हमने कैलकुलेट की हुई है, यह है 123 डिग्री। और फार्मूले की मदद से हम 2 पे डिवाइड भी करते हैं, वो आपको पता ही है, बी प्लस गामा डिवाइडेड बाय 2 इक्वल टू 13 डिवाइडेड बाय 2, आगे डिवाइड भी कर लेते हैं, बी प्लस गामा डिवाइडेड बाय 2 इक्वल टू इक्वेशन नंबर ये 2 बन जाएगा, तो इसको करेंगे डिवाइड, 2 पे डिवाइड करेंगे आप निकाल लें इसको 2 पे डिवाइड करके, मैं कर देता हूँ यहाँ पे 123 डिवाइडेड बाय 2 करेंगे, डिग्री में लिख दें 6130, ठीक है जी। अच्छा, अब हमें ये आ गया तो हमें आगे कैलकुलेट करना है, जिसना पहले करते हैं कैलकुलेट। हमें यहाँ पे बी और सी है तो हमें यही लगाएंगे, बी माइनस सी बी प्लस सी, ये हो गया टेन लॉ ऑफ टेंजेंट जिसना पहले किया, बीटा माइनस गामा डिवाइडेड बाय 2 टेन बीटा प्लस गामा डिवाइडेड बाय 2, बी की वैल्यू कितनी है हमारे पास 3 प्लस 2 इक्वल टू, ये हमें नॉट गिवन है, टेन बीटा माइनस गामा डिवाइडेड बाय 2, ये हो गया टेन, इसको डिवाइड किया तो ये आ जाएगा 61 एंड सेकेंड एलिमेंट 1/5 इक्वल टू टेन बीटा माइनस गामा डिवाइडेड बाय 2, इसका आंसर आएगा 1060 और इसकी वैल्यू हमारे पास कैलकुलेट करके आता है 84 एंड 17। ये वहाँ चलेगा 1 × 1 = 8 4 1 7 5 इक्वल टू टेन बीटा माइनस गामा डिवाइडेड बाय 2, और डिवाइड करेंगे बेटा जी हमारे पास जो आंसर आएगा 3683 इक्वल टू टेन बीटा माइनस गामा डिवाइडेड बाय 2।
अब फर्दर टेन है इधर, वहाँ ले जाएंगे, मैं लिखूँगा वैल्यू डायरेक्ट इसकी। देखिए बेटा जी, ये होगी टेन इन्वर्स 0.3683 और डिवाइड करके बेटा जी मैं लिख रहा हूँ, ठीक है। मैंने अब काफ़ी क्वेश्चन किया है, आप इसको ये ले लें, फिर उसके बाद डिवाइड कर लें। मैं जस्ट इसका आंसर लिख रहा हूँ, आप जो मैंने यहाँ पे कैलकुलेट कर रखा हुआ है, तो वो हो जाएगा गैमा माइनस बीटा है जी, ठीक है। चलिए मैं लिख देता हूँ 20 and 13 and 17 मिनट सेकेंड डिग्री, बीटा माइनस गैमा डिवाइडेड बाई टू। चलें जी इसके साथ डिवाइड भी करा देता हूँ, डिवाइडेड बाई टू बीटा माइनस गैमा, और 17 है जी, जी 40 26 और 34। बी माइनस गैमा, ये इक्वेशन नंबर 3 हो जाएगा, ठीक है जी। अब 1 और 3 को आप सिंप्लीफिकेशन कर लें, फ्रॉम 1 and 3 अगर 1 की यहाँ पे बात करें तो 1 में बस लिखा हुआ है बी प्लस गैमा इक्वल टू 123 डिग्री, बीटा माइनस गैमा इक्वल टू 40 डिग्री 26 मिनट एंड 34। ये 2 बीटा इक्वल टू सिंप्लीफाई बेटा जी करेंगे, बिल्कुल ठीक है, यह जाएगा 1316 163 60 and 34, ठीक है जी। हमारे पास ये आंसर, इसको डिवाइड कर लें बी पे, तो बीटा की बेटा जी वैल्यू जो कैलकुलेट करके आएंगी, यहाँ पे हमने किसको कैलकुलेट किया बेटा, हाँ ठीक है ठीक है। अब इसको डिवाइड करेंगे तो मेरे पास जो आंसर आएगा 41 16, ठीक है, आगे वैल्यू है 43, ये आपने कैलकुलेट कर लिया। और फिर आपने इक्वेशन 1 में पुट कर लेना है, फ्रॉम 1 क्या लिखा है, बीटा प्लस गामा कितना है 123, तो बीटा की वैल्यू है हमारे पास 41 16 मिनट 34 सेकेंड प्लस गैमा इक्वल टू 123, गैमा हमारे पास हो जाएगा इक्वल टू 123 माइनस 41 डिग्री 16 सेकेंड एंड 43 मिनट, और गैमा हमारे पास कैलकुलेट करके आ जाएगा 81 43 16 डिग्री मिनट और सेकंड। ये हमारे पास गैमा अल्फा की दो साइड गिवन हो जाएगी, एक हमें अल्फा गिवन था, बीटा निकाला और गैमा निकाला जी। इसके आप ले लें आप शॉर्ट स्क्रीन, फिर इंशा नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं जी। बेटा जी आपने शॉर्ट स्क्रीन ले लिया होगा, अब चलते हैं, हमारे पास एक क्वेश्चन है, 12 क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन आज के लेक्चर का। लिखा हुआ है जी 12 क्वेश्चन, 2 फोर्स ऑफ 20 40 न्यूटन 30 न्यूटन एंड द रिप्रेजेंट बाय द ए बी बी सी, वे टू इंक्लूड बाय द एंगल ऑफ 147 एंगल एंड 45 मिन, फाइंड टू द ए सी ऑफ रिजल्टेंट ऑफ ए बी एंड बी सी, हमें गिवन है इसका, तो हमने जो कैलकुलेट करना है वो ए सी कैलकुलेट करना है, तो पहले डायग्राम की तरफ मूव करते हैं। तो देखें जी हमारे पास ये डायग्राम है, हमारे पास स्ट्रेट लाइन लगा कर जो एंगल बताया है वो इस तरफ, वो हमारे पास एंगल बनेगा 147 डिग्री, बी पे उसने कहा है ना, तो बी पे बनाना है, ठीक है। इसको ए नाम देते हैं और इसको बी नाम देते हैं, देखें ना उन्होंने कहा ए और बी पे एंगल, तो बी पे आपका एंगल है, तो इसके बाद आपने इसके साथ इसको ज्वाइन कर लेना है। चलें इतना है, ठीक है, ये हमारे पास क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद हमें होता है ए और बी, यानी कि मैं पहले ये लिखता हूँ, इसके सामने है ए, इसके सामने है सी, इसके सामने है बी, ये आपको पता ही है, ये आपने सीखा हुआ है, ठीक है। अब देखें उसने बोला हुआ है ए बी, ए बी से मेरा 40 है, ए बी किधर है हमारे पास, ए बी ये है, यानी सी 40 हो जाएगा न्यूटन, ठीक है जी। फिर आगे लिखा है बी सी, बी सी क्या है, बी सी ये है, तो ए हमारे पास कितना हो जाएगा 30 न्यूटन,
तो हमने बेटा यहाँ पे क्या मालूम करना है, ए सी यानी कि बी मालूम करना है हमने, ठीक है जी। तो हमने लव साइन लगा, वो लव को साइन लगा लेना है। तो पहले मैं डाटा लिख देता हूँ यहाँ पे कि हमें जो गिवन है सोल्यूशन लगा कर कि ए हमारे पास जो है 40 न्यूटन, सी हमारे पास 30 न्यूटन और हमारे पास क्या नहीं गिवन, वो हमारे पास सी नहीं गिवन, ठीक है। अगर मैं यूँ लिख दूँ ए बी मुझे पास जो गिवन है वो 40 न्यूटन और बी सी जो है वो मेरे पास 30 न्यूटन और मेरे पास जो ए सी है उसका सी नेम है वो हमारे पास इतना न्यूटन, ठीक है। ये भी आपको क्लियर हो गया होगा। अब मैं आप फर्दर आगे आपसे डिस्कस करता हूँ। लॉ ऑफ कोसाइन की बात कर रहा हूँ तो क्या है लॉ कोसाइन, यहाँ पे हमने बी मालूम करना है तो लॉ ऑफ कोसाइन लगाएंगे, लॉ ऑफ कोसाइन। अब लॉ ऑफ कोसाइन हमारे पास क्या है, बी स्क्वायर ए स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर माइनस टू ए सी, ये प्रूव मैंने किया हुआ है कोस बीटा, ये हमारे पास क्या हो जाएगा फार्मूला। अब बी हमें गिवन नहीं है बेटा, बी हमारे पास ही आ जाएगा, ए हमारे पास गिवन है 40, ए से मुराद अगर मैं यूं लिख दूं ए ए बी, ठीक है जी। हमें यहाँ पे क्या नहीं गिवन, बी नहीं गिवन बेटा, यहाँ बी लिखना था, ठीक है, ये सी लिख दिया बाय मिस्टेक से, ये नहीं गिवन, ठीक है। यहाँ इससे मतलब है कि हमारे पास ए सी नहीं पता, तो मैं ये लगा लेता हूँ, यह हमें पता है ए बी, ये पता है बी सी, ये ज़्यादा आपको समझ आएगी, ठीक है। और यहाँ पे लिख देंगे ए बी बी सी और बीटा की वैल्यू है हमारे पास, यानी कि हमने जो फाइंड की हुई है वो है 147 डिग्री एंड 25, ठीक है मिनट। अब ए सी बनी में गवन तो ए सी ऐसी आ जाएगा, ये आ जाएगा 40 का स्क्वायर 30 का स्क्वायर 2 40 30। अब साइन 147 एंड 25 को निकाल लेते हैं, उसका आता है माइनस 0.84 माइनस 0.8426। अब देखें आगे ए स्क्वायर, ये हमारे पास है कितना हो जाएगा, हमारे पास कैलकुलेट कर लेते हैं 16 जमा 900 माइनस कितना हमारे पास हो गया 2400 माइनस 8426। सबको इसको पहले मल्टीप्लाई करेंगे फिर हम सिंप्लीफाई करके आंसर लिखेंगे, ए सी का स्क्वायर इक्वल टू वो आ जाएगा मेरे पास 4522 तो इसी को हम अंडर ले लेंगे, अंडर रूट ए सी का होल स्क्वायर इक्वल टू अंडर रूट 4522 26 ए सी या फिर या बी इक्वल टू हमारे पास जो आंसर आ जाएगा बेटा जी वो आएगा 67 29। ये लें जी बेटा आज का ये लेक्चर था आपका जो आपके सामने मैंने डिस्कस कर लिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, आप इसके शॉर्ट स्क्रीन ले लें। कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप ताहिर लर्निंग इकोनॉमिक्स पर आप मुझसे कमेंट्स कर सकते हैं, एकेडमी के वाले से पूछ सकते हैं, एफएससीआई से सबकी एकेडमी चलती है माशाल्लाह से, नोट्स चाहिए जो भी आपको अवेलेबल चाहिए आपको इंशाल्लाह आपको अवेल हम करेंगे इंशाल्लाह ताला हम सबका। हम ही नासिर हूँ, अल्लाह हाफिज़।